गाइस, गुड मॉर्निंग फ्रॉम तीर्थन वैली। सो अभी हम लोग जा रहे हैं जहाँ पे रिवर है, तीर्थन वैली वाली मेन, वहाँ पे जा रहे हैं। एंड देखते हैं, अपना सामान तो है हमारे पास, टॉवल वगैरह लेके जा रहे हैं, DSLR लेके जा रहे हैं। देखते हैं, अभी रात में हमने देखा था तो ठीक था, अभी देखते हैं कैसा पानी है। ज़्यादा ठंडा है। मैं रॉकी ब्रिज जा रहे हैं अभी बट काफ़ी अच्छी जगह है यार, ये देखो आप। काफ़ी प्यारी जगह है। बस ये है कि थोड़ा सा दूर है दिल्ली से, तो पानी की जो आवाज़ है काफ़ी तेज़ हो गई है, तो मे बी मेरी आवाज़ काफ़ी कम आ रही होगी। चली जाएगी यार। हाँ चली जाएगी आप। आ जा साथ साथ आ जा। बस के साथ चले जाओ। बसा दी, वेरी गुड। लगाओ लगाओ लगाओ। ठंडा बहुत है यार, वहाँ तक आए में इतना पैर ठंडे हो गए। तो लगाओ तो सही, बाइक है बहुत ज़्यादा वो। एक टाइम ऐसा हुआ कि वो हो गई, मैं गया था बहुत ठंडा सा लगी, तो नंगे पैर आया। चल के फोटो खिंचाएंगे चारों। अभी इसलिए तो लगा रहे हैं, अरे उसको बोलना ऐसे करके लगाएगा भाई। सूरज नहीं कर रहा हूँ भाई, सूरज की उल्टी तरफ से। अरे राइट साइड में रखना मुँह, ठीक है बाइक का। उस तरफ से फोटो खींचे सही आएगी। चलो यार, मेरा टाइम आ गया।
बहुत ठंडा पानी था भाई, बहुत ठंडा। तो गाइस फाइनली हमने तीनों बाइक पानी में लगाई, अच्छी फ़ोटो ली एंड अब हम अपनी अगली डेस्टिनेशन की तरफ निकलते हैं। थोड़ी देर में रेडी हो गए क्योंकि टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया लेट।